So students, section C and case study question is there. A bookstore shopkeeper gives the books on rent for reading. He has variety of book in his store related to fiction, stories and quizzes, etc. He takes a fixed charge for the first 2 days. So students, question number, this is section C of class 10th. Section C, okay. So he's taking fixed charges for how many days? For first 2 days, huh? For first 2 days. And an additional charge for subsequent days, means later on he is taking a subsequent charges, means day wise, per day ke hisab se wo fir kuch aur charge lete, par 2 din shuru ke 2 din charges are fixed. Amruta paid 22 for a book and kept for 6 days. Now let's talk about Amruta. Amruta pays total amount of 22 rupees and he kept a book for 6 days. While Radhika paid 16 rupees and keep the books for 4 days. And what about Radhika? Radhika kept it for 16 days. Radhika gives rupees 16 and he kept the books for 4 days. Assume that fixed charge is X. Assume that fixed charges are X and additional charges per day is rupees Y. Means जो बाद में fixed charges के बाद हर दिन का charge है वो Y मानते हैं. Okay, देखिए students, यहाँ पे अमृता ने 6 days अगर book को रखा है, so if you think कि two days क्या है, वो दिन है जब charges are fixed. So 2 days plus 4 days, मैं 6 days को break कर लेती हूँ 2 days plus 6 days में. And she pays a total amount of 6 days was rupees 22, correct? So 2 days yani fixed days, fixed charges, 2 days ke liye fixed charges kitne maanne hai aapko? X. Students, per day charge is not fixed. First 2 days ke liye charges X hai. To first 2 days ke liye charges X aur baki ke har din ke liye aapko kitna subsequent ke liye aapko bola gaya question mein. Assume that fixed charge to be X and additional charge per day is Y. So, अब उन्होंने एडिशनल कितनी रखी है? 4 दिन और एक्स्ट्रा रखी है. सो 1 दिन के अगर वाई होते तो 4 दिन के कितने हो गए? 4 वाई. दैट इज इक्वल टू 22. दिस इज माय इक्वेशन 1. दिस इज फॉर अमृता. फॉर राधिका आप इसको भी 4 डेज के हिसाब से तोड़ लीजिए, तो दैट इज 2 डेज प्लस 2 डेज, ये भी 2 डेज ही है. और टोटल रुपीज इन 4 दिनों में पे किए गए 16. That is 16 rupees. Okay, अब 2 days के तो charges fix है. So अगर 1 दिन के 1 day के y charges है, तो 2 दिन और extra रखिए, तो 2 days के कितने हो जाएंगे? 2y. That is x plus 2y is equals to 16. This is equation number 2. This is for Radhika and this is for Amrita. Okay. फर्स्ट थिंग, सेकेंड थिंग. अब आप देखिए कि इन दोनों के अपन, क्योंकि क्वेश्चन में पूछेंगे ही पूछेंगे, मैं अभी सिर्फ डायरेक्ट सॉल्व कर रही हूँ, फिर बाद में हम टिक करते जाएंगे. ओके, तो अब आप सोचिए कि एक्स और वाई की वैल्यू भी क्वेश्चन में पूछेंगे ही पूछेंगे वो, इसलिए मैं पहले ही निकाल देती हूँ. ओके, सो माइनस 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 एंड इफ यू कैंसिल इट आउट, सो इट विल बी इक्वल्स टू 2y. Sorry, 6. Okay, so y is equals to 6/2, that is 3 rupees. 3 rupees. इसका मतलब जो सब हर दिन के चार्जेस कितने? 1 दिन के 3 रुपए एक्स्ट्रा लगेंगे. तो अब आप इसमें रख दीजिए एंड टेक गेट द वैल्यू ऑफ x को इसी भी इक्वेशन में रख दीजिए. फॉर एग्जाम्पल मैंने रखा x प्लस 2y इज इक्वल टू 16 में रखा, सो x प्लस 2 इंटू 3 is equals to 16, so x plus 6 is equals to 16, so x is equals to 10 rupees. इसका मतलब जो शुरू के 2 दिन के चार्जेस है वो 10 रुपए है और हर दिन के एक्स्ट्रा चार्ज कितने हैं? 3 रुपए. सो लेट्स मूव टू द फर्स्ट क्वेश्चन. क्वेश्चन 41 सेज द सिचुएशन ऑफ अमाउंट पेड बाय राधिका इज एक्सप्रेस्ड बाय विच ऑफ द कंडीशन. राधिका की सिचुएशन पूछे स्टूडेंट्स. राधिका कौन है? ये है. और इनकी इक्वेशन x प्लस 2y इक्वल टू 16, सो x प्लस 2y इज इक्वल टू 16, सो करेक्ट ऑप्शन इज डी. ओके,
द सिचुएशन ऑफ अमाउंट पेड बाय अमृता रिप्रेजेंटेड बाय, इनमें से कौन सी इक्वेशन अमृता को सूट करती है. सो अमृता एंड वी हैव इक्वेशन x प्लस 4y इज इक्वल टू 22. सो करेक्ट ऑप्शन इज सी. व्हाट आर द फिक्स्ड चार्जेस फॉर अ बुक. फॉर फिक्स्ड चार्ज पूछा, फिक्स्ड चार्ज को हमने क्या माना था, x. x की वैल्यू कितनी आई 10. सो करेक्ट ऑप्शन इज 10. What are the additional charges for each subsequent day for a book? Additional charges for a subsequent day. Subsequent days को हमने y से denote किया. y equals to rupees 3. So correct option is 3. Now students, question number 45 is, इसी का ही है. What is the total amount paid by both? Both मतलब अमृता and राधिका के additional total करने आपको. If both of them have kept the book for 2 more days. Students, total देखिए. पहले देखिए अमृता ने टोटल पे कर दिए है 22 रुपए और राधिका ने टोटल पे कर दिए है अभी तक के टोटल राधिका ने पे किए 60. तो इन दोनों ने मिला के 38 रुपीज अभी तक तो पे कर दिए. अब इन दोनों ने दो कितने दिन बुक रखी, 2 मोर डेज, यानी 2 मोर डेज बुक इन्होंने भी रखी, अमृता ने भी 2 मोर डेज रखी. अमृता ने कितने दिन रखी, 2 days more रखी. तो एक दिन के एक्स्ट्रा चार्ज कितने हैं, एक दिन के एडिशनल चार्ज कितने हैं, 3 रुपए. तो दो दिन के कितने होंगे, 6 रुपीज. इसका मतलब अमृता को 6 रुपीज पे करने पड़ेंगे. एंड व्हाट अबाउट राधिका, राधिका ने भी उन्होंने बोला है दोनों ने दो दिन रखी है. ओके, टोटल नहीं बोला, उन्होंने बोला व्हाट इज कैप्ट द बुक फॉर 2 more days. अमृता भी रखती है और राधिका भी रखती है. सो इन्होंने भी 6 रुपए पे किए है ना, क्योंकि एक दिन के दो दिन के कितने हो गए, 6. तो टोटल कितने हो गए, टोटल 12 रुपए. सो नाउ इतना तो वो लोग पे कर चुके हैं और इतना उन्हें दो दिन और रखना है, तो उन्हें इतना और पे करना पड़ेगा. डेट इज 38 + 12 विच इज इक्वल्स टू 50 रुपीज. यस, सो करेक्ट ऑप्शन इज 50 रुपीज. ओके, सो नाउ स्टूडेंट्स लेट्स मूव ऑन टू क्वेश्चन नंबर केस स्टडी 2 एंड विच इज दिस डायग्राम. एंड दे हैव सेड ये अपना एक ट्रेपेजियम बना हुआ है, दिस इज अवर ट्रेपेजियम. और क्वेश्चन पूछा है द टू ट्राइंगल्स ऑफ रीजन ए ओ बी एंड सी ओ डी, यानी सी ओ डी और ए ओ बी किस क्राइटेरिया से सिमिलर होते हैं. ओके, और 1 सेंटीमीटर दिया हुआ है 20 मीटर के बराबर. फाइन, नो प्रॉब्लम. सो स्टूडेंट्स अगर आप इसमें पहले मैं बना लेती हूँ डायग्राम. दिस इज क्वेश्चन नंबर 46 ऑफ केस स्टडी 2. ये देखिए ये ट्रेपेजियम है, दिस इज माय ट्रेपेजियम. ओके, और ये यहाँ पे एक ऐसी लाइन जा रही है और एक ऐसी जा रही है. एंड दिस इज माय ओ पॉइंट एंड दिस इज माय ए बी सी एंड डी. एंड दिस एंगल इज इक्वल टू दिस एंगल और ये है 5 सेंटीमीटर और ये है 10 सेंटीमीटर. और उन्होंने बोला है कि 1 सेंटीमीटर को आपको लेना है 20 मीटर्स तक. ओके, सो क्वेश्चन नंबर इन्होंने बोला है कि टू ट्राइंगल्स ए ओ बी एंड सी ओ डी, ए ओ बी और सी ओ डी किस क्राइटेरिया से फॉलो होते हैं. ओके, अब देखिए स्टूडेंट्स ये तो ऑलरेडी इक्वल दिया हुआ है और आप देख सकते हैं कि ये भी एंगल वर्टिकल ओपोजिट एंगल है. तो एंगल एंगल क्राइटेरिया से भी यू कैन से एंड सिंस ट्रेपेजियम है तो दो साइड्स पैरेलल होंगी. तो बाय एंगल एंगल क्राइटेरिया ये करेक्ट ऑप्शन है, या एंगल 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 से भी करेक्ट ऑप्शन है. और एक और करेक्ट ऑप्शन है, ट्रेपेजियम की जो साइड्स है वो डायगोनल्स है, वो बाइसेक्ट करते हैं. इसका मतलब कि ये तो एंगल है ही, प्लस इसमें एक और क्या एडिशन होगा, दैट इज ए ओ अपॉन ओ सी इज इक्वल्स टू ओ बी अपॉन ओ डी. दैट इज ए ओ अपॉन ओ सी इज इक्वल्स टू ओ बी अपॉन ओ डी. क्यों, क्योंकि ये बाइसेक्ट करते हैं. तो बाइसेक्ट मीन्स दीज इक्वल, ये साइड्स प्रोपोर्शनल होंगी ना, ट्रेपेजियम की प्रॉपर्टी होती है. और ये एंगल तो ऑलरेडी वर्टिकल है, तो साइड एंगल एंड साइड है ना, वी नो दैट. देखिए ये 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 और ये तो प्रोपोर्शन में होंगी, दीज आर इन प्रोपोर्शन. ओके, नॉट इक्वली बट प्रोपोर्शन में होंगी. इफ दे आर इन प्रोपोर्शन एंड दिस एंगल इज इक्वल टू दिस एंगल, तो साइड एंगल साइड से
तो हेंस साइड एंगल साइड क्राइटेरिया से भी टू ट्राइंगल्स आर सिमिलर, टू ट्राइंगल, द टू ट्राइंगल्स आर सिमिलर, ट्राइंगल ए ओ बी एंड ट्राइंगल सी ओ डी, सी ओ डी आर सिमिलर. सो देखते हैं ऑप्शन. ऑप्शन में स्टूडेंट्स ए ए क्राइटेरिया बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन ऑप्शन बी भी करेक्ट है. ओके, सो बोथ ऑप्शन आर करेक्ट. आप जो भी लगाते होंगे यू विल गेट अ गुड मार्क्स, डोंट वरी. क्वेश्चन नंबर 47, द रेशो ऑफ द एरियाज ऑफ ट्राइंगल ए ओ बी एंड सी ओ डी. स्टूडेंट्स ए ओ बी और सी ओ डी, देखिए ए ओ बी और सी ओ डी पहले बोला हुआ ना उन्हें ए ओ बी. सो राइट डाउन फर्स्ट क्वेश्चन नंबर 47, ट्राइंगल ए ओ बी अपॉन ट्राइंगल सी ओ डी विच इज इक्वल टू द साइड्स स्क्वायर. अब स्टूडेंट्स ट्राइंगल का एरिया, सो एरिया ऑफ ट्राइंगल ए ओ बी अपॉन एरिया ऑफ ट्राइंगल सी ओ डी इज इक्वल टू उसके साइड्स का स्क्वायर. ए ओ बी और सी ओ डी हम बता चुके हैं कि बोथ आर सिमिलर, इसका मतलब इनकी साइड्स भी आपस में प्रपोर्शन में होंगी. प्रपोर्शन में होंगी तो होंगी, बट दे आर द स्क्वायर, दैट इज ए बी अपॉन सी डी का स्क्वायर हो जाएगा. सो ए बी हमारे पास 5 और सी डी है 10, दैट इज 5 1 5 टू जा, दैट इज 1/4, 2 2 4, यहाँ पे 2 बचा, 2 2 4. सो हेंस करेक्ट ऑप्शन इज 1:4. अगर आप स्टूडेंट्स ऐसा सोच रहे हैं कि इन्होंने 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 20 मीटर के बराबर दिया हुआ है, तो उससे भी कोई प्रोपोर्शन इज प्रोपोर्शन, आप इतना प्रोपोर्शन ले या इतना प्रोपोर्शन ले आंसर विल बी सेम. आप रख के देखिएगा, यहाँ पे 20 रखिएगा तो 5 2 10, दैट इज 5 सेंटीमीटर के हिसाब से हो गया 5 × 20, दैट इज 100 सेंटीमीटर. और अगर आप 10 का देखते हैं तो 10 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 20 × 10, मतलब 1 सेंटीमीटर में 20 मीटर्स है. ओके, 1 सेंटीमीटर 20 मीटर्स के बराबर है, तो 10 सेंटीमीटर इज इक्वल टू 20, दैट इज 200. अब आप यहाँ पे रख के देखिए, दैट इज 100 डिवाइडेड बाय 20 का स्क्वायर, ये देखिए 0 से 0 गया, और 1/2 का होल स्क्वायर, दैट इज 1/4. सो आंसर विल बी सेम बाय बोथ बिकॉज दे आर जस्ट ए पोर्शन. सो करेक्ट आंसर इज 1:4. वॉट अबाउट 48? देखिए यहाँ पे 48 देखते हैं हम लोग. क्वेश्चन नंबर 48, इफ द रेशो ऑफ द पैरामीटर ए ओ बी एंड ट्राइंगल सी ओ डी वुड हैव बीन 1/4, देन इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है. तो स्टूडेंट्स आप लोगों ने अभी देखा कि ए बी अपॉन सी डी, ए बी अपॉन सी डी का जो स्क्वायर है, ए बी अपॉन सी डी का स्क्वायर जो है वो आता है 1/2 के स्क्वायर के बराबर, करेक्ट. सो ये गया, सो ए बी, टू ए बी इज इक्वल टू, मतलब ये 2 यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दीजिए तो 2ab इज इक्वल टू सी डी हो जाएगा. सो 2ab इज इक्वल टू सी डी, 2ab इज इक्वल टू सी डी. सो करेक्ट ऑप्शन इज सी. अब स्टूडेंट्स इन्होंने बोला हुआ है, इफ ट्राइंगल्स ए ओ डी एंड बी ओ सी, इफ इन ट्राइंगल्स ए ओ डी एंड बी ओ सी, देखिए स्टूडेंट्स ए ओ डी एंड बी ओ सी में इन्होंने बोला हुआ है कि ए ओ अपॉन, ए ओ अपॉन बी सी, ए ओ और बी सी, ए ओ अपॉन बी सी, फाइन ए ओ अपॉन बी सी, इसका मतलब ए ओ ये वाली साइड और बी सी यानी ये वाली साइड प्रोपोर्शन में है. सो इससे मुझे एक चीज तो पता चल रही कि ये और ये एंगल इक्वल होंगे और ओ और सी आपस में इक्वल होंगे. ओके ठीक है, देखते हैं. और ए डी अपॉन बी ओ, ए डी अपॉन बी ओ का क्या मतलब है, ये ए डी, ये ए डी और ये बी ओ, कोई प्रॉब्लम नहीं. ए डी अपॉन बी ओ, ए डी अपॉन बी ओ है ना, इसका मतलब इससे मुझे ये पता चल रहा है स्टूडेंट्स कि ए ओ अपॉन बी सी इज इक्वल्स टू ए डी अपॉन बी ओ इज इक्वल्स टू ओ डी अपॉन ओ सी. किस ट्राइंगल में, इन ट्राइंगल ए ओ डी एंड ट्राइंगल बी ओ सी में, तो बताइए कौन सा सही फॉर्म में है, मतलब आप उसको कैसे लिख सकते हैं, ये ए ओ डी और बी ओ सी को करेक्ट फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं. स्टूडेंट्स इसमें से दो बार देखिए ए ओ डी और ए ओ डी दो बार आया हुआ है, बाकी ए डी ओ और बाकी ओ डी ओ अलग अलग दिए हुए हैं. सो चलो इन्हीं को ही टेस्ट करते हैं, टेस्टिंग के तौर पर लेते हैं. तो ट्राइंगल ए ओ डी ले लिया मैंने, अब ये, अब यहां पर ट्राइंगल देखिए आप, ए जो है ए ओ मतलब
यहाँ पे क्या क्या चीज, मतलब ए ओ के साथ क्या आएगी। अब यहाँ पे ए ओ के साथ या तो बी सी आएगा, ए ओ के साथ बी सी आ सकता है या फिर सी बी आ सकता है, दोनों में से बी सी या सी बी में से कुछ हो सकता है। ओके, नो इश्यूज। और दूसरी बात, मैं आपको पहले कह चुकी फिगर देख के कि ए ओ और बी सी दिया है तो डेफिनेटली ए और बी इक्वल है। और फिर एक और हमें दिया हुआ है कि एक और दिया हुआ है ए डी अपॉन बी ओ, दैट इज ए डी अपॉन बी ओ, तो बार बार ए और बी साथ साथ में आ रहे, तो ए और बी तो होना ही चाहिए। खैर देख लेते हैं, अब ए ओ के साथ बी सी की जोड़ी जम रही है, या तो बी सी हो सकता है या सी बी हो सकता है। अब आप देखिए ओ डी का, ओ डी के साथ आ रहा है ओ सी, ओ सी भी हो सकता है और सी ओ भी हो सकता है, करेक्ट। लेकिन स्टूडेंट्स ओ सी, सी के साथ देखिए बी सी, बी सी एंड ओ सी, मतलब हमें देखिए यहाँ पे सी यहाँ पे भी कॉमन है और सी यहाँ पे भी कॉमन है, या तो ओ सी आएगा या सी ओ आएगा, एक ही बात है ना, या ए डी एंड बी सी है ना। तो देखिए हम क्या ऐसे कर सकते हैं कि ट्राइंगल ए ओ डी इज सिमिलर टू ट्राइंगल, देखिए बी सी, ए ओ के साथ गया बी सी और सी ओ, तो सी तो कॉमन है दोनों के बीच में, सी यहाँ पे भी है सी यहाँ पे भी, इसका मतलब बाद में ओ आ जाना चाहिए। इसका मतलब ए ओ बी सी, ये देखिए ए ओ बी सी, ए ओ बी सी और ओ डी के साथ सी ओ, तो ओ डी के साथ ओ सी, ठीक है। और ए डी के साथ बी ओ, तो देखिए ये ए डी और देखिए ये बी ओ, इसका मतलब करेक्ट ऑप्शन है ये वाला। ओके नाउ स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 50, इफ द रेशियो ऑफ एरिया ऑफ टू ट्राइंगल्स ए ओ बी एंड सी ओ डी इज 1:4। देखिए स्टूडेंट्स एरिया दिया हुआ, एरिया ऑफ टू ट्राइंगल इज 1:4, तो आप जानते हैं कि एरिया जो होता है, एरिया ऑफ कौन से ट्राइंगल्स, टू ट्राइंगल्स ए ओ बी एंड एरिया ऑफ ट्राइंगल एंड एरिया ऑफ ट्राइंगल सी ओ डी दिया हुआ है 1/4 के, तो ये तो साइड होती है ना, तो इसका मतलब ये तो ये जो होगा, अगर हम कोई भी मान के चले दैट इज ए ओ अपॉन सी ओ ले लीजिए, लेट्स दैट इक्वल्स टू, तो ये तो ए ओ, ए ओ ले लीजिए, ए ओ और सी ओ ले लीजिए का स्क्वायर होगा, एंड इसका मतलब ए ओ अपॉन सी ओ का स्क्वायर इज इक्वल टू 1/4, इसका मतलब ए ओ अपॉन सी ओ इज इक्वल टू 1/2। अब चाहे वो पैरीमीटर, आप साइड पैरीमीटर अपॉन पैरीमीटर लीजिए, सिगमेंट लाइन सिगमेंट अपॉन सिगमेंट लीजिए, एंगल बाई सेक्टर सिगमेंट एंगल सिगमेंट लीजिए, या फिर मीडियन अपॉन मीडियन लीजिए, साइड अपॉन साइड लीजिए, सबके सब 1/2 होंगे साइड के, राइट। सो ऑप्शन देखते हैं, द रेशियो ऑफ पैरीमीटर 3/4, नहीं, पैरीमीटर्स के भी 1/2 होंगे, तो ये भी गलत ऑप्शन है। करस्पॉन्डिंग एल्टीट्यूड हैव रेशियो, यस, एल्टीट्यूड हो, मीडियन हो, कोई भी हो, सबके 1/2 होंगे। या मीडियन हैव अ रेशियो 1/4, नहीं। एंगल बाई सेक्टर हैव रेशियो, नो, एवरी हैव अ एल्टीट्यूड विच इज इक्वल टू 1/2। सो स्टूडेंट्स, ये 10th का क्वेश्चन पेपर इज कम्प्लीटली सॉल्व्ड, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग, होप यू लाइक माई वीडियो, डू शेयर लाइक एंड सब्सक्राइब, थैंक यू सो मच।